नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ iQOO Z3 5G मोबाइल में आप यहाँ पे डायल पैड का जो प्रॉब्लम आ रहा है, यहाँ पे डायल पैड टोन का, जैसे कि आपको मैं दिखा देती हूँ। इस टाइप से आपको यहाँ पे टोन दिखाई दे रहा है। तो इसको साइलेंट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे और साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डायल पैड टोन ऑप्शन यहाँ पे आपका इनेबल है, तो आप इसको इस स्टेप से क्लोज कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको बंद कर दिया है डायल पैड टोन को। अब यहाँ पे आपको डायल पैड पे कोई भी नंबर डायल करेंगे तो कोई भी साउंड देखने को नहीं मिलेगा, और ये साइलेंट तरीके से आप यहाँ पे डायल कर सकते हैं। तो इस स्टेप से आप यहाँ पे डायल पैड की टोन की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपको टच वाला साउंड बंद करना है तो इसके लिए भी मैंने दूसरी वीडियो बना रखी है, चैनल विजिट करके देख लीजिएगा। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।